नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल पर। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अहमदाबाद में इस समय भारी बारिश हो रही है। साइमन डोल ने एम्पायरों नितिन मेनन और रॉड टकर के साथ बातचीत की। यहाँ उनका कहना है 3 घंटे की बारिश के बाद भी स्थितियाँ काफी अच्छी थी। लगभग 9 बजे हम काफी थे, लेकिन अब ये फैसला लिया गया है कि कल फाइनल मैच फिर से जारी किया जाएगा। मैच का समय पहले जैसा ही रहेगा। आगे की जानकारी मैं आपको देता रहूंगा। थैंक फॉर वॉचिंग।